कि आपने अगर होम्योपैथिक पढ़नी है तो होम्योपैथिक डॉक्टरों ने जो किताबों से पढ़ पढ़ कर बातें लिखी हुई हैं उनको सरसरी नज़र से ना देखें कोशिश करें कि मिजाज में डूबें और कुनो मालूम करें फिर आपको बार बार किताबें देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो होम्योपैथिक में अल्ला की फिर से शफा का मादा बहुत है मगर तशीस बहुत मुश्किल काम है खुले जहन के साथ मिजाज दवाओं के मिजाज समझ कर फिर आप इलाज करेंगे तो इन शाला तल आपको फ़ायदा होगा एलोपैथिक निज़ाम में इस किस्म की चीज़ें नहीं हैं बहुत फ़ायदे वाली दवाएँ होंगी लेकिन निज़ाम वो नहीं है जो रद्द से फ़ायदा उठाए इसलिए रद्द से फ़ायदा उठाने के लिए सब दवाएँ हैं और रद्द के लिए ज़रूरी है कि जिस तरह खुदा ने दिफाही निज़ाम में सही तशीस का एक अजीम शान निज़ाम बनाया हुआ है आपकी तश्स उस तशीस के निज़ाम के मुताबिक होगी तो सही जिया निकलेगा अगर नहीं होगी तो मीठा खिलाई खिलाई जाएंगे कुछ भी नहीं फायदा होगा और इसका असूल यह है कि वो जिस बीमारी जिसम के अंदर जो मौजूद है जिससे जिसम गाफिल हो गया है या उसका हमला इतना अचानक था कि उससे वो मगलूब हो गया लेकिन उसके बावजूद इज्तमाही पर जिसमें उसके मुकाबले की सलाहियत मौजूद है ऐसे मरीज़ के लिए जब आप होम्योपैथिक दवा के जरिए पैगाम भेजते हैं तो पैगाम ये मिलता है कि तुम्हें तो मसन फर्ज करें एक आदमी है उसको बाईं तरफ की सर दर्द हो रही है हाथ पांव ठंडे हैं और साथ मछली हो रही है अगर ऐसी दवा आपको मालूम हो कि उसके खाने ऐसा जहर कि उसके खाने से बाई तरफ की सिर दर्द होती है मतली होती है और हाथ पाँव ठंडे होते हैं तो जब आप होम्योपैथिक पोटेंसी में उसको दबा मुँह में डालते हैं तो उसकी रूह यह पैगाम महसूस करती है कि मुझ पर ऐसा हमला हो रहा है बाहर से मुझ पर कोशिश की जा रही है कि तुम्हारे हाथ पाँव ठंडे हो जाएँ तुम्हारा सर बाई तरफ से दुखने लगे और मतली हो तो वो जो खबीदा ताकत थी वो अचानक बेदार होती है और जिसम के अंदर हलचल शुरू हो जाती है और जो पैगाम अंदर से उसको नहीं पहुंच सका था वो पैगाम बैरूनी पैगाम के ज़रिए मुतहरक हो जाता है और देखते देखते मरीज ठीक हो जाता है अल्लाह के फजल के साथ अब हम ये नहीं कह सकते कि सरदर्द क्यों शुरू हुई थी क्या हुआ था लेकिन हमें यह पता है कि फलाम जहर में ऐसी ही इलामतें पैदा करने की सलाहियत है तो होमोपैथिक का निज़ाम अगर हिसाबी ज़ुबान में बयान किया जाए तो जैसे है जैसे हम हिसाब किया करते थे अलजब्रा में कि फ़र्ज करो असल जर सौ है अगर फर्ज करो असल जर सौ है और असल दर वाकई सौ हो तो इक्वेशन बराबर आएगी वरना ग़लती निकलेगी फिर आप उसको ठीक करते चले जाएंगे यहाँ तक के वो हिसाबी आदाद दुरुस्त हो जाएंगे जिनका असल दर वाकई सौ बनता हो फिर सही जवाब बैठेगा तो हम ये फर्ज करते हैं कि फर्ज करो एकोनाइट से मिलता जुलता कोई जहर इस मरीज को बीमार किए हुए हैं अगर वाक़ता ऐसा हो तो एकोनाइट काम कर जाएगा यानी असल बीमारी को दूर करेगा फिर यह फ़र्क है इलाज़ और दूसरे इलाज में अभी कहते हैं एक मिनट से रह गया तो फिर अब इस बाकी फिर से इंशाल्लाह